हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका फार्मेसी ट्यूटोरियल के यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग बात करेंगे एस्क्रॉल डी जूनियर सायरप के बारे में, जो कि ड्राई कफ के ट्रीटमेंट में काम में आता है। ये जो सायरप है ये ग्लेनमार्क कंपनी मैन्युफैक्चर करती है और ये बच्चों के लिए आता है ये सायरप। ठीक है, अब ये जो सायरप है ये कॉम्बिनेशन से बनता है 3 दवाइयों के, जो कि डेस्ट्रोमेथोर्फेन, फिनाइलएफिनेफ्राइन और क्लोरफिनेरामिन मेलिएट के कॉम्बिनेशन से ये बनता है। ठीक है, अब हम लोग आगे जानकारी देखते हैं। जो एस्क्रॉल डी जूनियर कफ सायरप है ये कॉम्बिनेशन है मेडिसिन का, जो कि ट्रीटमेंट करता है ड्राई कफ में। बच्चों के लिए काम में आता है ये सायरप और ये एलर्जिक सिम्टम्स को रिलीव करता है। मतलब जो एलर्जिक सिम्टम्स है उससे ये बच्चों को बचाता है, जैसा कि स्नीजिंग, रनी नोज, वाटरी आइज, थ्रोट इन्फेक्शन, इन सब से ये रिलीफ करता है। अब ये जो एस्क्रॉल डी जूनियर कफ सायरप है ये खाने के साथ भी ले सकते हैं या खाने के पहले भी ले सकते हैं। इसका जो डोज जैसा आपको डॉक्टर एडवाइस करे वैसा आपको लेना है। ठीक है, अगर आप इसके डोज को रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम पे लेंगे तो आपको इस मेडिसिन का ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलेगा। ठीक है, अब इसका जो यूज़ था, जैसा कि मैंने आपको बताया, ट्रीटमेंट में काम में आता है। किसके? ड्राई कफ के ये ट्रीटमेंट में काम में आता है। अब इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो इसका जो साइड इफ़ेक्ट है ये नोजिया कॉज कर सकता है सायरप, वोमिटिंग भी कॉज कर सकता है, लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख ना लगना, हेडेक भी कॉज हो सकता है। तो इन सब साइड इफ़ेक्ट को देखते हुए आपको एक बार, अगर आपको ये दिखते हैं तो आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद ही सायरप को लें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है फ्रेंड्स तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।